नंबर 19 ब्लैक होल तारों को डकार लेते हैं। एक ब्लैक होल वास्तव में एक तारे को चूस सकता है और उसे वापस बाहर निकाल सकता है। ध्वनि शकल। जब किसी तारे को ब्लैक होल में खींचा जाता है तो वह प्लाज्मा का एक विशाल जेट छोड़ता है। ये बर्फ सैकड़ों प्रकाश वर्ष तक फैल सकता है। जॉन्स हॉपकिंस विश्वविद्यालय के एक शोधकर्ता सुवी गिजारी कहते हैं, जब ब्लैक होल के गुरुत्वाकर्षण बलों द्वारा तारे को अलग कर दिया जाता है तो तारे के अवशेषों का कुछ हिस्सा ब्लैक होल में गिर जाता है, जबकि बाकी को उच्च गति से बाहर निकाल दिया जाता है।